गुड आफ्टरनून एवरीवन। गुड आफ्टरनून। आई जस्ट हैव 5 o'clock। हाँ जी आते रहो भाई, आ जाओ आ जाओ। 5 बजे को क्या करेंगे? विल वेट फॉर अ मिनट। ओके मीनवाइल रेस्ट ऑफ ऑल जॉइन अस। In my previous class, we had completed revision of chapter number 1, integer. I had explained to you integer with the examples. Every concept of this chapter, we had discussed with the different example. The concept which we had discussed in that chapter is, first of all, we had discussed about the definition of integer. Then we had discussed about how to represent integer in the number line. After that, we had discussed even about the fact of integers and the 4 basic operations of integers. For 2 numbers, even for the more than 2 numbers. Okay. Then we had discussed the property of integers, in which closure, commutative and associative. Special properties like the additive identity, multiplicative identity and distributive property of multiplication. और ये सारे concept मैंने आपको example के साथ करवाए थे and based on that concept explanation, I assigned some work to complete in R.D. Sharma textbook. And that is exercises 1.1 and few questions of exercises 1.2. Now even in R.D. Sharma it is given 1.3 and 1.4 and that is the sum of mode mass of integer. Integer number, yani ki negative or positive number saath mein ho aur mode mass ka rule apply karna ho. Bracket bhi ho, multiply bhi ho, divide bhi ho to kaise kar sakte. Wo hamare syllabus mein nahi hai NCERT ke hisab se. तुम अभी नहीं कर रहे क्योंकि मैंने आपको एनसीईआरटी में पढ़ाया नहीं है, फिर वो नया कंसेप्ट पढ़ाने जाओगा तो टाइम लगेगा, रिवीजन रह जाएगा, PA1 की एग्जाम आ रही है। तो हम क्या कर रहे हैं, वो जो दो एक्सरसाइजेस है 1.3 एंड 1.4 फ्रॉम द आरडी शर्मा, वो एज ऑफ नाउ कंप्लीट नहीं कर रहे, वी विल डू इट लेटर ऑन इन टर्म वन, टर्म वन के टाइम पे हम कंप्लीट करेंगे। ठीक है, नाउ टुडे वी आर गोइंग टू रिवाइज चैप्टर नंबर 4 सिंपल इक्वेशन, जो हमारे एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग टाइटल है चैप्टर नंबर 4 सिंपल इक्वेशन। बट वही चैप्टर आरडी शर्मा में टाइटल दिया हुआ है चैप्टर नंबर 8 लिनियर इक्वेशन इन वन वेरिएबल, और दोनों सिमिलर होता है, कंसेप्ट दोनों में सिमिलर ही है। ठीक है, यहाँ पे हमें दिया था सिंपल इक्वेशन, इसमें है लिनियर इक्वेशन इन वन वेरिएबल। बिफोर वी स्टार्ट सोल्विंग द सम फ्रॉम द टेक्स्ट बुक ऑफ द आरडी शर्मा, लेट वी डिस्कस व्हाट आर द थिंग्स वी हैड लर्न in this chapter when we had completed syllabus of NCERT for the simple equation. In this we had learned about, first of all about, कि अगर आपके पास equation है या expression, वो कैसे पता चलेगा, that means what is simple equation, वो सीखा था हमने सबसे पहले। वह हमने सीखा था कि if the left hand side is equal to right hand side दिया है, then and then it is equation, otherwise it is expression. After that अगर कोई एक इक्वेशन है तो डेफिनेटली उसमें वेरिएबल होगा। ठीक है, तो वो वेरिएबल की कोई वैल्यू के लिए वो इक्वेशन सेटिस्फाइड होता है कि नहीं, वो पढ़ा था हमने, और उसमें हमने क्या किया था, क्योंकि वी हैड राइट इट लेफ्ट हैंड साइड एंड पुट द वैल्यू ऑफ द वेरिएबल इन इट एंड फाइंड आउट द सॉल्यूशन, एंड इफ वी गेट लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू राइट हैंड साइड देन वी सेड दैट गिवन वैल्यू ऑफ वेरिएबल सेटिस्फाइड given equation, or you can say that given value of the variable is solution of that particular equation. Then we had learned three methodology of solving equation. कौन कौन सी थी वो? That is trial and error method, systematic method जिसको हम balancing method भी कहते हैं, and the third one is transposing method. ठीक है, एंड दिस कंटेंट वी हैड कंप्लीटेड लास्ट विद सम वर्ड प्रॉब्लम्स, के वर्ड प्रॉब्लम्स से उसमें से पहले इक्वेशन फॉर्म करो, इक्वेशन फॉर्म हो जाए उसके बाद उसकी सॉल्यूशन निकालो। ठीक है, तो दिस मैनी कंसेप्ट वी हैड कंप्लीटेड
in our NCRT. Now, same concept we are going to revise it from the RD Sharma. So, for that, let us open up chapter 8, exercise 8.1, question number 1. ठीक है, दैट इज अबाउट सी क्वेश्चन नंबर 1 का इंस्ट्रक्शन क्या है. एक्सरसाइज 8.1 के अंदर क्वेश्चन नंबर 1 का इंस्ट्रक्शन भी लिखोगे इस बार आप कि वेरीफाई बाय सब्स्टिट्यूशन दैट, इसमें पहला क्वेश्चन है x इज इक्वल टू 4a, the root of is the root of equation दिया है 3x minus 5 is equal to 7, 3x minus 5 is equal to 7, root नया वर्ड लग रहा है. Yes, ma'am. तो हम कुछ कहते हैं ना कि given value is the solution of the equation. Given value is the solution of equation. Root मतलब solution. ठीक है. Root मतलब और कुछ नहीं के. Root मतलब variable की जिस value के लिए तुम्हें left hand side is equal to right hand side मिल जाए. तो simple भाषा में इसको solution ही समझो. आगे की classes में root use होगा. ठीक है. अभी हमारे class में सिर्फ solution आता है तो हम solution लिखते हैं. तो अब समझ में आ गया तुम्हें करना क्या है. तुम्हें सिर्फ इतना प्रूव करना है कि x इज इक्वल टू 4 इज द सॉल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन और नॉट. तो हम कैसे करेंगे. फर्स्ट विल राइट डाउन लेफ्ट हैंड साइड 3x माइनस 5 एंड इन प्लेस ऑफ द वेरिएबल विल पुट 4. जब 3x दिया मतलब वेरिएबल और x 3 जो है मल्टीप्लाई के रिलेशन में. ठीक है. तो नाउ 3 4 जा 12 माइनस 5 आंसर मिला 7. वो क्या है हमारा इक्वेशन की राइट हैंड साइड. मतलब क्या हो गया लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू राइट हैंड साइड हो गया. तो हम क्या लिख सकते हैं देयरफॉर x इक्वल टू नहीं नहीं कुछ नहीं कुछ रूट ऑफ 3x माइनस 5 इज इक्वल टू 7. गेट इट. ओके समझ में आ रहा है भाई. सर लेकिन आपने आर एच एस कहाँ पर किया है. आर एच एस मतलब होता है इक्वेशन की राइट हैंड साइड जो यहाँ पे है 7. देख किसी भी इक्वेशन में इक्वल की एक तरफ लेफ्ट हैंड साइड एक राइट हैंड साइड तो ये लेफ्ट हैंड साइड ये राइट हैंड साइड. तो लेफ्ट हैंड साइड में जब वेरिएबल की वैल्यू रखी तो हमें जो आंसर मिला वो राइट हैंड साइड मिला. ठीक है. देन वी सेड लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू राइट हैंड साइड and then we said this given value is the root of the given equation. Chalo, let's finish it as a class work. मतलब सॉल्यूशन ना. जी बेटा. सर सी डब्ल्यू. ओके बेटा. हो गया सबका क्लास वर्क डन. सर क्लास वर्क डन सर.
यार स्क्वायर रूट इज अ टोटली डिफरेंट थिंग बेटा, वो आप 8th स्टैंडर्ड में पूरा चैप्टर पढ़ोगे स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट, वो अलग आता बेटा, ये रूट अलग है और स्क्वायर रूट भी अलग है। और CW ठीक है, इसी एक्सरसाइज का एक और क्वेश्चन करेंगे, बाकी क्वेश्चन आप होमवर्क में कंप्लीट करोगे और वो वाला जो क्वेश्चन है वो हम करेंगे लास्ट वन, सिक्स वन, एक्स इज इक्वल टू 8 इज द रूट ऑफ 1/2x प्लस 7 इज इक्वल टू 11। देखो इसमें लेफ्ट हैंड साइड में क्या आएगा, 1/2x प्लस 7, x की जगह में क्या रखना है 8, जो मल्टीप्लाई के रिलेशन में होगा कट हो जाएगा, तो ये आ गया 4 प्लस 7, ये क्या होगा 11, मतलब हो गया राइट हैंड साइड। देयरफॉर हम क्या कह सकते हैं कि x इज इक्वल टू 8 इज द रूट ऑफ 1/2x प्लस 7 इज इक्वल टू 1। ठीक है, सिमिलर है, इतना कोई ज्यादा डिफिकल्टी वाला क्वेश्चन नहीं, रिमेन 4 क्वेश्चन यू विल कंप्लीट एज अ होमवर्क। Completed classwork? Done, sir. Done classwork everyone? No sir. Okay Dave. Done sir. Yes sir, done. Now see the question number 2. This is the instruction to solve the equation using trial and error method. यानी कि solving equation का पहला method revise कर रहे हैं हम लोग, trial and error method. ठीक है, इसके लिए पहला question दिया है x plus 3 is equal to 12. Trial and error method में सबसे पहले हम लिखते हैं value of variable. फिर लिखते हैं लेफ्ट हैंड साइड, फिर राइट हैंड साइड, मैन लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू राइट हैंड साइड, यस और नो। वैल्यू ऑफ वेरिएबल, ठीक है, यहां वेरिएबल क्या है x, लेफ्ट हैंड साइड क्या होगा x प्लस 3, राइट हैंड साइड क्या है 12। तो हम यहाँ क्या करते बेटा, रेंडम नंबर लेते हैं,
समझ में आ रहा है? रैंडम नंबर, जैसे पहले सबसे पहले हम 1 लेंगे, तो 1 प्लस 3 क्या आया? 4। हमें कितना चाहिए? तो ये 12 नहीं हुआ, तो हम यहाँ पे लिखेंगे नो, नो का एन। फिर मैं 5 ले रहा हूँ, तो 5 प्लस 3 भी क्या हो रहा है? 8। 12 नहीं हो रहा, तो हम लिखेंगे नो। फिर मैं 9 ले रहा हूँ, 9 प्लस 3 इज इक्वल टू 12। जब ये दोनों सेम हो जाएगा तो हम लिखेंगे यस, एंड वी गेट द सॉल्यूशन फॉर दैट, x इज इक्वल टू 9 इज द आंसर फॉर दिस इक्वेशन। ठीक है, मैंने आपको इससे पहले भी बताया हुआ है कि ये जो सारी मेथड है ना, सिस्टमेटिक एंड ट्रायल एंड एरर, 7 तक लिमिटेड है। इम्पोर्टेंट इज ट्रांसपोजिंग मेथड। ठीक है, अगली क्लासेस आगे की जितनी भी तुम पढ़ोगे 8 ऑनवर्ड, वहां आपको कोई भी क्वेश्चन स्पेसिफिकली ट्रायल एरर या तो सिस्टमेटिक से करने को नहीं कहा जाएगा, क्योंकि ये लिमिटेड इसमें आता है, एक बहुत ज्यादा लिमिटेशन आ जाती है, हर किसी क्वेश्चन को इसमें हम सॉल्व नहीं कर सकते, कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, जबकि ट्रांसपोजिंग सबसे आसान हो जाती है। तो प्रैक्टिस मोर एंड मोर ट्रांसपोजिंग मेथड, यहाँ हम करेंगे इस साल। आई डोंट थिंक आई एम गोइंग टू आस्क एनी क्वेश्चन स्पेसिफिकली कि कौन सी मेथड से करना, बट फिर भी लेट वी प्रैक्टिस इट एज इज अ पार्ट ऑफ सिलेबस। ठीक है, वैसे तो क्वेश्चन टू में बहुत सारे सम है, बट हम इसमें से सिर्फ 3 ही सम करने वाले हैं, तो एक मैंने करवा दिया, 2 आप आगे होमवर्क में करोगे। ठीक है, वरना फिर तुम लोग कंप्लेन करोगे गिरी सर पढ़ाते कम है, होमवर्क ज्यादा देते है ना, सर को कहाँ पता होता है कि होमवर्क क्या होता है, पूरे दिन होमवर्क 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 आता रहता है, मैथ्स का होमवर्क, एसएस का होमवर्क, इंग्लिश का होमवर्क, इंग्लिश के क्वेश्चन आंसर, लिटरेचर का आता है, ग्रामर का आता है, है? जब से आरडी शर्मा पढ़ा रहा है पीछे पड़ गए, पूरे दिन पूरा चैप्टर होमवर्क में दे देते, 4-5 क्वेश्चन करवा दिए, बाकी होमवर्क में दे दिए। हाँ जी, मैथ्स इज ओनली अबाउट द मैक्सिमम टू डू प्रैक्टिस, अच्छी प्रैक्टिस करोगे तो ज्यादा अच्छे से समझ पाओगे। और एनीवे आरडी शर्मा अगर मैं यहाँ करवाऊंगा पूरी की पूरी, तो फिर PA1 के सिलेबस में हमारा पूरा साल निकल जाएगा। तुम लोगों को आवाज आ रही है ना? यस सर, सर स्पेक्स अच्छा दिख रहा है। यस सर, जी जी, थैंक यू। डन क्लास वर्क? यस सर डन। नो सर वेट। ओके, यस सर डन। इतने देर में क्या लिख लिया ईश्वर तुमने? हैं सर, 8 इज इक्वल्स टू 9, इट नहीं लिखना हो तो आप अपने आप भी लिख सकते थे। एनीवे चलो, एक्सरसाइज 8.1 से हमने 2 कंसेप्ट रिवाइज किए। एक, अगर किसी वेरिएबल की वैल्यू दी है और वो किसी इक्वेशन को रूट या तो सेटिस्फाइड या तो सॉल्यूशन है कि नहीं, वो कैसे निकालना है। दूसरा, इक्वेशन सॉल्यूशन की एक मेथड जो ट्रायल एरर है वो हमने यहाँ पे सीखी। अब एक्सरसाइज 8.2 का जो क्वेश्चन 1 है उसमें से थोड़े क्वेश्चन जो है हम सिस्टमेटिक मेथड से करेंगे। सिस्टमैटिक मेथड करना स्टार्ट करें इससे पहले उसको समझते हैं। ठीक है, सिस्टमैटिक को हम दूसरा नाम देते हैं बैलेंसिंग। अब किसी भी इक्वेशन का सॉल्यूशन निकालना मतलब क्या होता है, क्योंकि उस इक्वेशन के अंदर जो वेरिएबल है ना उसको अगर आप सेपरेट कर दो, अकेला कर दो, और उसके सामने उसकी जो भी वैल्यू आए तो इस इक्वेशन का सॉल्यूशन हो जाता है।
तो ये करने के लिए बैलेंसिंग मेथड कैसे वर्क करती है, क्योंकि बैलेंसिंग मेथड में क्या करना है कि तुम्हारे पास जो वेरिएबल है ना उसके साथ अगर कोई नंबर प्लस के रिलेशन में है तो उसी नंबर से उसको माइनस कर देना है। जैसे x प्लस थ्री है तो माइनस थ्री कर देना, तो प्लस थ्री माइनस थ्री जीरो हो जाएगा, आपका वेरिएबल सेपरेट हो जाएगा। अगर किसी वेरिएबल के साथ नंबर सब्ट्रैक्शन के रिलेशन में है, जैसे कि x माइनस थ्री है, तो क्या कर देना है उसी नंबर से ऑपोजिट साइन, माइनस है तो प्लस थ्री कर देना है। तो x माइनस थ्री जो है तो माइनस थ्री प्लस थ्री जीरो हो जाएगा, तो x वापस अकेला हो गया। अगर किसी वेरिएबल के साथ कोई एक न्यूमेरिकल वैल्यू या तो कोई भी एक वैल्यू मल्टीप्लाई के रिलेशन में है, जैसे कि थ्री एक्स है, तो उसको उसी नंबर से डिवाइड कर दो तो दोनों कट हो जाएगा और वन हो जाएगा, तो आपका वेरिएबल अगेन अकेला हो जाएगा। और अगर कोई वेरिएबल के नंबर साथ नंबर डिवाइड के रिलेशन में है, जैसे कि x by 3, तो आपको उसी नंबर से उसको मल्टीप्लाई कर देना, x by 3 मल्टीप्लाई 3 करोगे 3 3 कट x रिमेन हो जाएगा। तो बेसिकली अगर ये आप चार फंडे याद रख ले तो प्लस हो तो माइनस, माइनस हो तो प्लस, मल्टीप्लाई हो तो डिवाइड, डिवाइड हो तो मल्टीप्लाई, उसी नंबर से जो है उसी नंबर से। अब इसको सिस्टमेटिक के साथ बैलेंसिंग नाम क्यों दिया गया है कि आप जो कुछ भी वेरिएबल वाली साइड में, फिर वो लेफ्ट हो या राइट, फिर वो लेफ्ट हो या राइट, वेरिएबल्स वाली साइड में जो कुछ भी ऐड या सब्ट्रैक्ट या मल्टीप्लाई डिवाइड करते हो वही वाली चीज उसकी ऑपोजिट साइड में भी करोगे टू मेक इट बैलेंस, टू मेक इट बैलेंस, बैलेंस बनाए रखने के लिए, वरना आपकी जो इक्वेशन है वो अलग हो जाएगी, उसकी वैल्यू अलग हो जाएगी। जैसे यहाँ पे निकालो एक्सरसाइज 8.2, हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके बैलेंसिंग मेथड से, ठीक है। पहला ही क्वेश्चन है x माइनस थ्री इज इक्वल टू 5। देखो इस माइनस थ्री को जीरो करना हो तो मैं क्या करूंगा, प्लस थ्री, बट ये प्लस थ्री मुझे दोनों तरफ करना है, सिर्फ एक तरफ नहीं। माइनस थ्री प्लस थ्री जीरो हो गया तो x इज इक्वल टू 8, ये तुम्हारा सॉल्यूशन हो गया, ठीक है। इसको कहते हैं सिस्टमेटिक मेथड। जब हमने टेक्स्ट बुक में किया ना तो यहाँ पे लिखते थे, याद है, एडिंग क्रिएट बोथ साइड, सेपरेटिंग 4 फ्रॉम द बोथ साइड, वो ना लिखो तो चलेगा इसमें, ठीक है। उसके बाद थर्ड वन देखो क्या दिया है, x माइनस थ्री बाय इज इक्वल टू 7/5। ये 3/5 को निकालने के लिए हम क्या करेंगे, माइनस है तो प्लस 3/5 करेंगे, बट ये यहाँ पे भी होगा, ये तो जीरो हो गया, ये देखो लाइक फ्रैक्शन का एडिशन आएगा। आई होप आपको पता है कि हाउ टू डू द एडिशन ऑफ लाइक फ्रैक्शन, तो देयरफॉर यू गेट x इज इक्वल टू 2, 5 × 2 = 10 होगा, ठीक है। यहाँ पे कटिंग प्रोसेस करोगे तो उसके बाद अल्टरनेट सम के हिसाब से सिक्स्थ वन देखो, सिक्स्थ वन क्या दिया, x बाई 2 इज इक्वल टू 0, तो यहाँ डिवाइड के रिलेशन में है तो दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दो 2 से, 2 कट x, 0 के साथ किसी का भी मल्टीप्लाई 0 आएगा, ठीक है। सेवेंथ वन देखो क्या दिया है, x प्लस 1/2 इज इक्वल टू 7/2, तो 1/2 यहाँ पे प्लस के रिलेशन में तो दोनों तरफ से माइनस कर दो, ये हो गया x, यहाँ पे हो गया लाइक फ्रैक्शन का माइनस 6/2, 3 जा यहाँ पे 3 आ जाएगा, तो x की वैल्यू यहाँ पे क्या मिल रही, 3, ठीक है। ये होता है बैलेंसिंग मेथड। बेसिकली जो चार कंसेप्ट हमें बताए गए उसी चार कंसेप्ट पे पूरा वर्क करता है, प्लस है तो माइनस करो, माइनस है तो प्लस करो, मल्टीप्लाई है तो डिवाइड करो, डिवाइड है तो मल्टीप्लाई करो, और जो भी करो दोनों तरफ करो, एक तरफ नहीं, ठीक है। जितना प्रोसेस लेफ्ट हैंड साइड में होता है उतना ही राइट हैंड साइड में होता है, जितना राइट हैंड साइड में होता है उतना ही लेफ्ट हैंड साइड में होता है। इज इट क्लियर एवरीवन? यस सर। चलो इसको क्लास वर्क में कंप्लीट करो, अल्टरनेट इसके साथ जितने भी सम रहेंगे 8 तक के वो आपको होमवर्क में कंपलसरी कंप्लीट करने रहेंगे, ठीक है। 9 से लेके 16 तक ऑप्शनल है, कंपलसरी नहीं है, वो मैं लिखवाऊंगा लास्ट में होमवर्क। 9 से लेके 16 तक ऑप्शनल है, वो कंपलसरी नहीं रहेंगे, वो करो तो भी ठीक है, नहीं करो तो भी चलेगा। उसके बाद जो 17 है वो मैं भी आपको करवाऊंगा, बट हम वो ट्रांसपोजिंग मेथड से करेंगे, इम्पोर्टेंट समय, अच्छे समय, लॉजिकल क्वेश्चन है तो उसको सॉल्व करेंगे, ठीक है बेटा।
ये लोग लिख रहे हैं तो खो जाए तो बताना ठीक है बेटा डब्ल्यू डा सर नॉट डन ओके बेटा जस्ट वेट फॉर अ मिनट टू मिनिमल रेस्ट ऑफ होल्ड एंड विद इट ओके बाय 12:39:40 विल कंटिन्यू विद द नेक्स्ट क्वेश्चन ओके बेटा चलो आगे देखते CW इसी क्वेश्चन में आगे देखो 9 to 16 इज नॉट कंपल्सरी टू डू अगर आप प्रैक्टिस करते हो अच्छी बात है प्रैक्टिस हो जाएगी और उसमें कोई डाउट आता है तो मुझे बताना मैं सॉल्व करवा दूंगा ठीक है अब 17th वन देखो बहुत ही अच्छा और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है 3 (x+2) - 2 (x-1) = 7 इसको सॉल्व करना हम इसमें ट्रांसपोजिंग यूज करेंगे ठीक है तो सबसे पहले तो ये जो 3 और 2 ब्रैकेट के बाहर है उसको अंदर ले जाएंगे ब्रैकेट के बाहर कोई नंबर है जिसको अगर ब्रैकेट के अंदर ले जाना है तो ब्रैकेट के जितने भी नंबर उसे वो मल्टीप्लाई करता है ठीक है तो 3 यहाँ x के साथ मल्टीप्लाई करके क्या होगा 3x और 2 के साथ 6 ये माइनस एज इट इज एक्स के साथ 2x 1 के साथ 2 इस स्टेप को ध्यान से देखो और पूछो अगर कोई डाउट रह गया इसमें तो सर हाँ बेटा है कोई डाउट इसमें सिर्फ और सिर्फ 3 को अंदर लिया तो 3 × x 3x 3 × 2 6 2 × x 2x 2 × 1 2 ठीक है अब देखो 3x + 6 - ब्रैकेट के आगे माइनस था ना तो अंदर की साइन चेंज करेगा ये -2x - -+2 = 7 अब 3x - 2x + 6 + 2 = 7 3x - 2x (x) 6 + 2 = 8 7 अब 8 यहाँ से ट्रांसपोज होगा तो प्लस था तो -8 तो x = -1 7 - 8
माइनस वन। ध्यान से देखो हर एक स्टेप को, सबसे पहले थ्री और टू को ब्रैकेट के अंदर भेजा तो थ्री एक्स प्लस सिक्स एंड टू एक्स माइनस टू हुआ, ब्रैकेट ओपन किया, सेकेंड ब्रैकेट के आगे माइनस की साइन थी तो साइन अपोजिट हुई, माइनस टू का प्लस टू हो गया, फिर वेरिएबल वाले नंबर साथ में लिखे, कॉन्स्टेंट साथ में लिखे, वेरिएबल वाले नंबर में था थ्री एक्स एंड टू एक्स, दैट थ्री एक्स माइनस टू एक्स आंसर गेट इट वन एक्स, जिसको हमने सिर्फ एक्स लिखा, देन सिक्स प्लस टू एट होगा तो दैट इज प्लस एट, तो प्लस एट को हमने ऑपोजिट साइड में ट्रांसपोज किया तो प्लस में से माइनस हो जाएगा, सेवन माइनस एट आंसर विल बी माइनस वन, तो इस पूरी इक्वेशन की सॉल्यूशन क्या हुई, माइनस वन। क्लियर? गुड, चलो इसको लिख लो बेटा क्लास वर्क में, और डाउट है तो पूछो। Done. Okay, go all done with the 17th one. They can try for the 18th one and let me know your answer. CW. If you are done with the 17th one, let's try 18th one by yourself. And what's the answer? Mujhe batao. That is exercise 8.2. Exercise 8.2 question number 18 करना है आपको अपने आप, और मुझे फिर आपको उसका आंसर बताना है, सिर्फ आंसर नहीं बताना है, यू इवन हैव टू एक्सप्लेन दैट हाउ यू गेट दिस आंसर। सर मुझे डाउट है इसमें, इसमें हाँ सर, वो ठीक कहाँ से आया वो समझ नहीं आ रही। देख बेटा, जब ये थ्री ब्रैकेट के अंदर गया तो x के साथ मल्टीप्लाई हुआ तो 3x हुआ, और 3 और 2 का मल्टीप्लाई होकर 6 हुआ, ये जो 2 यहाँ पे गया तो 2x हुआ, और 1 के साथ माइनस 2 हुआ, ठीक है, फिर ये ओपन हुआ ब्रैकेट तो ये माइनस था इसलिए इसको माइनस माइनस प्लस टू करना पड़ा, फिर ये सिक्स और प्लस टू एट हुआ, थ्री एक्स और माइनस टू एक्स एक्स हुआ, फिर एट यहाँ से ट्रांसपोज हुआ तो सेवन माइनस एट माइनस वन हुआ। ध्यान समझ में आया बेटा? सर मेरा आंसर आया सर, क्योंकि है ना आपकी आवाज कट रही है, फिर से बताओ बच्चा। सर मेरा आंसर आया 1/2 क्वेश्चन नंबर 18 का। यस सर। ओके एक मिनट बेटा, सर उसमें ना लास्ट में 2x प्लस 2 इज इक्वल टू 1 आता है सर, फिर ना 2x करवाओगे मुझे, मैं एक एक स्टेप आपको पूछता जा रहा हूँ, आप एक एक स्टेप मुझसे
लिखवाते जाओ तो सबको समझ में भी आ जाए और क्वेश्चन की सॉल्यूशन भी हो जाए। ठीक है बेटा। ओके चलो बताओ पहला स्टेप क्या आएगा इसका। सर पहले तो इसका इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन होगा 16x माइनस 40 माइनस 40 देन सर 18x प्लस 42 बिकॉज सर माइनस माइनस। ठीक है क्योंकि मैंने यहाँ पे ब्रैकेट रखा हुआ है तो पहली बार मैं माइनस लिख रहा हूँ सेकेंड टाइम में जब ब्रैकेट ओपन करूंगा तो प्लस कर दूंगा। ठीक है तो ये हुआ आपका सेकेंड स्टेप माइनस 18x प्लस 42। ठीक है सर फिर है ना 16x माइनस 18x एंड माइनस 40 प्लस 42 देन सर बिल्कुल आगे देन सर 2x then it is 2x yeah minus 2x or plus 2x sir minus bigger is 9 yes minus 2x then sir then plus 2 is equal to 1 then sir 2x is equal to 1 minus 2 that is give minus 1। अब ये दोनों तरफ माइनस हम निकाल सकते हैं। ठीक है तो हम लिख सकते हैं इसको 2x इज इक्वल टू 1 फिर ये 1 ट्रांसपोज होगा दैट इज 1 बाय 2। वेरी गुड आइडिया बेटा एक्सीलेंट वर्क। ठीक है नाउ वंस यू डन विद दिस 18th वन यू कैन ट्राई फॉर द 19th वन। ओके माइनस 2x प्लस 2 चलेगा कनेक्ट कर दीजिए। इसका आंसर 2 ही है ना। 18th का आंसर 1 बाय 2 है बेटा। सर तो फट नहीं होगा 1 2 बाय 2 नहीं बेटा। देखो ये 2 यहाँ मल्टीप्लाई में है तो ट्रांसपोज होके डिवाइड में जाएगा। इसमें फर्क होता है अगर x by 2 is equal to 1 होता तो आंसर 2 आता। 2x is equal to 1 होता है तो आंसर 1 by 2 आता है। इन टर्म्स ऑफ वैल्यू 2 होल नंबर है और ये 0.5 होता है और इन दोनों में बहुत ही डिफरेंट है बेटा है ना। You have to try it 19th by yourself. Thank you.
इसका हो जाए तो बताना मुझे 19th वन, ठीक है? मीन इसमें वो जो आगे का पहला नंबर होता है उसको वो दोनों की मल्टीप्लाई करना होता है? नहीं बेटा, जिसके आगे जो नंबर होता है उसी ब्रैकेट को करता है। जैसे इस ब्रैकेट के आगे 8 था तो इसको किया, इसके ब्रैकेट के आगे 6 था तो उससे हुआ। यस सर, डेट ऑन ले। Get anyone get answer for this? हाँ यार बताओ। तो पहले के लाइन में वो 6 6 6 9 6। फिर 7 to the 14, तो 14 plus 37 = 53। फिर ये प्लस के हिसाब से ब्रैकेट ओपन कर देंगे। यस। ओके, आगे क्या करेंगे यार? सबसे पहले वो प्लस वाला, तो 14 plus 37 = 1। 6 plus 49 - 24x + 35 एक साथ में लिख लिए। इसका होगा 20 और इसका होगा 11x 53, है ना? 20 यहाँ से ट्रांसपोज करेंगे, आंसर आएगा 11x = 33। ठीक है, एंड देन यू गेट द आंसर x = 3। वेरी गुड यार। ठीक है, इट्स इन वेरी सिंपल सम इफ यू नो द प्रॉपर रूल्स ऑफ ट्रांसपोजिंग। अगर ट्रांसपोजिंग में कहीं गलती करोगे देन कहीं ना कहीं गड़बड़ी हो जाएगी। ठीक है, लेट्स फिनिश इट एज इन क्लास बुक। थैंक यू। Khushi, can you please mute yourself? Get it? Chalo. Let's note down your homework very properly. Homework mein aapko exercises 8.1 mein se question 1 pura, क्वेश्चन 2 में सिर्फ और सिर्फ सम नंबर 1, 2 एंड 3 करना है। एक्सरसाइज 8.2 में क्वेश्चन नंबर 1, वैसे वो सम नंबर है, सम नंबर 1 से लेके 8 तक कंप्लीट करना है। ठीक है।
एक्सरसाइजेस 8.1 का क्वेश्चन वन पूरा, क्वेश्चन टू के पहले तीन सम, 8.2 का जो पहला क्वेश्चन है उसके पहले 8 सम है बैलेंसिंग मेथड वाले। हमारी नेक्स्ट क्लास में आज जो हमने जो मेरा रिवाइज किया वो क्या था, टू फाइंड आउट दैट गिवन वैल्यू इज सेटिस्फाइड और रूट और नॉट। दूसरा हमने वेरीफाई किया कि इक्वेशन का सॉल्यूशन ट्रायल एंड एरर मेथड से कैसे आएगा, और हमने बैलेंसिंग भी सीख लिया और ट्रांसपोजिंग भी सीख लिया। वैसे तो इस चैप्टर का पूरा कंसेप्ट रिवाइज हो चुका है, बट नेक्स्ट क्लास के इसके वर्ड प्रॉब्लम, अगर स्टेटमेंट है तो इक्वेशन कैसे बनेगी और सॉल्यूशन कैसे होगा वो प्रैक्टिस करेंगे, और ट्रांसपोजिंग मेथड से क्वेश्चन को कैसे सोल्व करते हैं उसकी एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है बेटा, आई होप आप सबका क्लास वर्क कम्प्लीट हो चुका है, तो मुझे आपकी अटेंडेंस चैट बॉक्स में दे दो। ठीक है, As I said, you have to give the attendance in chat box only. Thank you. Seventh is Priyanshu Adroja, Ayanandani, Dev, Manav Bavarwa. राम्य, रुसिल, ओके बेटा, योग, ध्रुव, सोहम, मैं बेटा, आद्या, राधे, हर्ष, विश्वा, खुशी, दर्शिता, ओके बेटा, रवि कुमार, वेदांत, साइना, नंदन, प्राप्ति ठोरिया, ऋषिका उकानी, सुहानी गिरमगाम। ओके गाइस, बाय बाय एवरीवन, सी यू ऑल इन नेक्स्ट क्लास।